प्रॉब्लम पीटीओ में आवाज़ आने का कारण ये पीटीओ की गिराई का दांता टूटा हुआ ये रहा ये मिस है ना, ये दांता टूट गया। सेकंड बलवान 330 पीटीओ का, और पिछले चक्के के अंदर कट कट की आवाज़ आ रही थी। तो इसका एक बेरिंग है, ये बेरिंग ख़राब निकला है पिछले चक्के का, ये ख़राब है, अंदर से बहुत ख़राब है दादा, ये बेरिंग नया डालना पड़ेगा। ये कौन ख़राब है, कौन ख़राब है? बलवान 500 ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੋਕਰ ਮਾਰੀ ਤੇਰੀ ਹਵਾ ਨਿਕਲ ਜੂ ਸਾਰੀ, ਦੱਸ ਫਿਰ ਕਿਹਨੂੰ ਪਰਖੇਗੀ।